अच्छा, किसी को पता है गलतियों पर डालने वाला पर्दा कहां मिलता है और कपड़ा कितना लगता है? एक बात बताओ, धोखा खाने के बाद पानी पी सकते हैं या नहीं? अगर किसी से चिकनी चुपड़ी बात करनी हो तो कौन सा घी सही रहेगा? किसी को पता है पाप को हमेशा घड़े में ही क्यों भरते हैं? ठंडा रहता है क्या? ये दिल पर रखने वाला पत्थर कहां मिलता है भाई, और वो कितने किलो का होता है? किसी के जख्मों पर नमक छिड़कना हो तो